नमस्कार। तमिलनाडु मध्य प्रदेश रे विवादीय कोल्ड्रिफ्ट कफ सिरप उपरे लागिला बड़ प्रतिबंधक। लैबोरेटरी परीक्षार औषध निम्नमानर और अपमिश्रित जना पड़ा पर निभली कार्यानुष्ठान। कफ सिरप रे मिसुची जीवन नेला भली डायथिलिन ग्लाइकल। मासक मध्य प्रदेश और राजस्थान ने कफ सिरप पी 11 शिशु मृत्यु घटना रे सारा देश में खेली आतंक। संपृक्त फार्मा कंपानी औषध वितरण उपरे राजस्थान सरकार मध्य औषध नियंत्रक को निलंबित करी बंद करिसेंती कंपानी औषध बंटन। अन्यपटे 2 वर्षरू कम वर्ष शिशु को कफ सिरप न देवाकू समस्त राज्य और केन्द्रशासित अंचल को मार्गदर्शिका जारी करिछि केंद्र स्वास्थ्य मंत्रालय।